लवली लेडीज, वेलकम टू माय चैनल फैशन स्टाइल। फ्रेंड्स, साड़ी में ब्लाउज का इम्पॉर्टेंट रोल होता है। अक्सर हम ब्लाउज स्टिच करवाने में नेक डिज़ाइन तो चूज कर लेते हैं, मगर स्लीव वही फुल, हाफ या स्लीवलेस रखते हैं। तो आज की वीडियो में एक से बढ़कर एक ब्लाउज स्लीव डिज़ाइन के आइडियाज़ मिलेंगे। ऐसे डिज़ाइंस आप अपने ब्लाउज में बनवा कर अपने ब्लाउज को डिज़ाइनर ब्लाउज बना सकती हैं। आप इस तरह से अपने ब्लाउज में फ्रिल स्लीव बनवा सकती हैं। आप पार्टी वेयर साड़ी ब्लाउज के लिए ऐसे कटवर्क वाले डिज़ाइन ट्राई कर सकती हैं। आप इस तरह के इलास्टिक स्लीव भी ट्राई करें, इस तरह के रफल स्लीव बनवाएं, या इस तरह के कोल्ड शोल्डर स्लीव में लेस या पर्ल की डिटेलिंग डाल दें। इस तरह के कटवर्क वाले डिज़ाइन भी बनवाएं, इस तरह से एम्ब्रॉयडरी करा कर कटवर्क डिज़ाइन बनवा लें, या इस तरह से डोरी बनवा कर क्रिस क्रॉस डिज़ाइन बनवा सकती हैं। पार्टी वेयर ब्लाउज में इस तरह की एम्ब्रॉयडरी और लेस की डिटेलिंग भी करा सकती हैं। नेट फैब्रिक यूज करके भी इस तरह की डिज़ाइनिंग डलवा लें, या इस तरह की बलून स्लीव भी बनवा सकती हैं, ये आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, या इस तरह से रफल स्लीव बनवा कर पर्ल की डिटेलिंग दे सकती हैं, या इस तरह से सिल्क ब्लाउज में डिज़ाइन बनवा सकती हैं, या इस तरह से फैब्रिक स्ट्रिप से स्लीव बनवा कर पर्ल लगा लें। आप इस तरह से पफ स्लीव भी बनवा सकती हैं। आप इस तरह से स्लीव में बो डिज़ाइन भी डलवा लें, या इस तरह से फुल स्लीव में थ्री लेयर रफल स्लीव या टू लेयर बनवा सकती हैं, या शॉर्ट रफल स्लीव बनवा लें। इस तरह के शॉर्ट पफ स्लीव भी क्यूट से लगते हैं। आप पार्टी वेयर ब्लाउज में इस तरह के कोल्ड शोल्डर स्लीव में पाइप लेस की डिटेलिंग भी डाल दें तो आपका लुक और भी स्टाइलिश लगेगा। आप नेट लगवा कर भी इस तरह की स्लीव बनवा सकती हैं। आप इस तरह से पार्टी वेयर फुल स्लीव ब्लाउज बनवा कर पर्ल लेस भी लगवा सकती हैं। इस तरह की फ्लैप स्लीव भी बनवा लें। आगे वीडियो में बहुत सारे स्लीव डिज़ाइंस हैं, उम्मीद है आपको इनमें से कई डिज़ाइंस पसंद आए होंगे। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको कौन से डिज़ाइंस पसंद आए और आप कौन से डिज़ाइन बनवाने जा रही हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।